राजस्थान का कुलधरा गांव जिसे शापित माना जाता है। मान्यता अनुसार कुलधरा गांव घूमने वाले लोगों के अनुसार उन्हें यहां पर ऐसा महसूस होता है कि उनके आसपास कोई चल रहा है। बाजार से चहल पहल की आवाजें आती हैं, महिलाओं की बात करने की, उनकी चूड़ियों और पैलों की आवाज हमेशा उस स्थान के माहौल को डरावना बनाती है। आओ इसकी भी पड़ताल कर लेते हैं। कुलधरा में 12 मार्च से 17 मार्च 2009 तक रेशनलिस्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया के वॉलंटियर्स की पूरी एक टीम पूरे 5 रातों तक वहां पर रुककर उस एरिया की पूरी छानबीन की है और उन्हें कुछ नहीं मिला है, जिससे साबित होता है कि भूत प्रेत वाली बात झूठी और बेबुनियाद है। हमारे देश में टूरिस्ट प्लेसों की कोई कमी नहीं है। हमारे देश के पुराने किलों के बारे में ऐसी अफवाहें फैलाई जाती हैं जिसे सुनकर उन स्थानों पर कोई नहीं जाना चाहता है।